बोलो आज क्या खाना खाओगे? चाइनीज, थाई, लेबनीज, अफगानी, कंदारी, इंडोनेशियन, कोरियन, वियतनामीज? एक मिनट, तुम्हें ये सब बनाना आता है? ऑफ कोर्स। क्या बात है, मतलब ये तो पूरे महीने का मेन्यू हो गया। चलो आज एक काम करते हैं, आज हम हिंदुस्तानी खाने से शुरू करते हैं। दाल रोटी। दाल रोटी? हाँ। वो तो नहीं बन सकती। क्यों? घर में सब कुछ तो है। इसमें लिखा नहीं है ना। मतलब तुम इसमें से पढ़ के बनाने वाली थी? हाँ। मतलब तुम्हें कुछ नहीं आता? आता है ना, चाय बनाना, बॉइल्ड अंडे बनाना, पापड़ सेकना। तो तुम्हारे घर में कौन बनाता था?